अगर आपकी साइकिल का ब्रेक भी आवाज़ करता है तो इसका सिंपल हल बताता हूँ। घर के ऊपर ही बिल्कुल फ्री है। आपने एक कपड़ा लेना है, ऐसा कपड़ा लेना है, और इसका जो डिस्क है ना, ये वाली, इसको आराम आराम से ऐसे ऐसे साफ़ करना है। इसके ऊपर जो कालापन है ना, वो साफ़ करना है आप लोगों ने। इसके ऊपर वो कालापन आ जाता है, वो गुटकों का होता है, तो वो इसलिए आवाज़ करती है। आप जब भी ब्रेक लगाएंगे तो वो आवाज़ करेगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक